हेलो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। खलील एक्वा गार्डन में आपका मोस्ट वेलकम। ये वीडियो 13 अक्टूबर 2020 की है। रात में 9:30 बजे सुबह से ही बहुत बारिश हो रही थी। वेदर रिपोर्ट के मुताबिक जो है हैवी टू हैवी रेन पड़ने के चांसेस है बोल के दिया था। उस दिन 5:30 के टाइम में जाके पूरे जो कवर्स थे जिसमें ट्यूबर्स थे उनको अच्छे से रखा। फिर खाली टब्स जो मैंने नए मंगाए थे उनको अच्छे से रखा। 2 दिन पहले जो मैंने लोटस हार्वेस्ट किए थे उनको भी अच्छे से रख के आ गया था मैं उस दिन। आगे जो आप वीडियो देखोगे वो 14 अक्टूबर 2020 का है, सुबह 7:30 AM का। कल की बारिश में देखिए पूरे कैसे हो गए। पूरे पॉट्स हुए पूरे जो है बिखर गए। पूरी मिट्टी जो डाले थे पूरी ख़राब हो गई पूरे। कल रात में तो एक पॉट भी नहीं दिख रहा था, पूरा पूरा पानी भर गया था उसके अंदर। और वो देखना है प्लांट्स कितने कितने चले गए हैं, कहाँ कहाँ चले गए। जैसे पूरे पैकेट्स में पूरे प्लांट्स लगे हुए थे, पूरे ट्यूबर्स रखे हुए थे, पूरे नए पॉट्स पूरे। जैसे पानी कैसे जा रहा है। देखिए मेरे पूरे टब्स जिसके अंदर मैंने लोटस हार्वेस्ट करके रखे थे, बहुत सारे ट्यूबर्स थे, ट्रॉपिकल्स के ट्यूबर्स थे, वो पूरे पूरे चले गए। पूरे टब्स देखे गए। पीछे तालाब है और वो काम वाले आए बाद ये पीछे जाने के बाद पता चलता है कितने कितने मिलेंगे, क्या है क्या क्या मिलेंगे। मैंने 2 दिन पहले ही बहुत अच्छे वैरायटीज़ के 2 वैरायटीज़ के मैंने हार्वेस्ट करे थे। थोड़े थोड़े बहुत तो मिले हैं इसमें। ऑलमोस्ट एक 20 ट्यूबर्स थे, इसमें एक 20 ट्यूबर्स थे। इतने मिले मुझे यहाँ। थोड़े झाड़ा जो है अप्रूट होके भी चले गए। कल रात में ऊपर से देखे जब एक टब भी दिख रहा नहीं था, पूरे टब जो है सबमर्ज हो गया था। अब वो जाके देखना है पीछे कितने प्लांट्स मिलेंगे, कितने प्लांट्स नहीं मिलेंगे, जाके देखना है। देखिए कितनी प्रेशर से आ रहा है पानी। देखिए पूरे टब्स कहाँ कहाँ चलेगा, कितनी कितनी दूर दूर चलेगा प्रेशर से। वीडियो फ्लड आने के 2-3 दिन बाद का है ये। मैं अपने फ्रेंड्स का बहुत शुक्रिया अदा करना चाह रहा हूँ जो मेरे बुरे हालात में जो है ये लोग बहुत सपोर्ट किए, मोरल सपोर्ट किए। ये लोग बहुत सारे लोग कॉल किए, मैसेजेस किए, मैं कैसा हूँ, मेरे फार्म कैसा है। बहुत अच्छा लगा उनका कंसर्न देख के। इसके लिए मैं बहुत थैंकफुल हूँ उन लोगों का। वैसे ही मेरे नए चैनल को आप सपोर्ट करिए जिससे मैं और आपके लिए बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस बना सकूँ इन फ्यूचर गार्डन रिलेटेड। खलील को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।